हेलो गाइज, आज की वीडियो में हम जानेंगे खराटे लेना को इंग्लिश में क्या कहते हैं। खराटे लेना को इंग्लिश में स्नोरिंग कहा जाता है। आइए इसे एग्जाम्पल समझते हैं। ही वॉज स्नोरिंग लास्ट नाइट। वह कल रात खराटे ले रहा था। सेकंड एग्जाम्पल है आई एम फेड अप विद योर स्नोरिंग। मैं आपके खराटों से परेशान हो गया हूँ। इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।